अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो ये नुस्खा जरूर आजमाएं। अदरक और हल्दी को छीलकर काट ले, इसमें काली मिर्च, इलायची और लौंग डाले और मिक्सी में पेस्ट बना ले। अब एक पैन में घी गरम करके पेस्ट डालें और भूनें जब तक पानी सूख न जाए। तो गुड़ मिलाएं और इसे तब तक पकाएं जब तक कि मिश्रण पैन छोड़ने न लगे। इसे चॉकलेट मोल्ड में भरकर फ्रिज में जमा दे या रोजाना एक क्यूब खाएं या दूध में मिलाकर पिए। ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा और सर्दी खांसी से छुटकारा दिलाएगा।